बारिश के दौरान आपको रोड पर पानी बहता हुआ नजर आता है। यह बहता पानी आपको इतना गहरा नहीं लगता और आप इसको पार करने का फैसला करते हैं, लेकिन यह एक खतरनाक फैसला है और आपका आखिरी फैसला भी हो सकता है। सिर्फ 12 इंच गहरा पानी एक छोटी गाड़ी को अपने साथ बहा के ले जा सकता है और 18 से 24 इंच गहरा पानी एक बड़ी गाड़ी को। सैलाब के दौरान